जुहार आपण देखुन आकाश मीडिया यात्रीवाही बस नु मिलला केतने केते कफ सिरप भुवनेश्वर आसुवा पिंकी बस ओडी 17 सी 2555 के सोहला ठाने जांच करा जांच पर सेनो 798टा एस्कप आउ ओइन क्रेक्स कफ सिरप जबत करा बस कंडक्टर सरोज कुमार साहू लगेज परिचालना दायित्व पर थिले। ये कफ सिरपटा भुवनेश्वर पदमपुर के जाऊला इथिन कंडक्टर संपृक्ति पूरापूरी प्रमाण हो सारी और गिरफ कराई जबत इतबार जिनिस 798टा एस्कप कफ सिरप पिंकी बस 2टा मोबाइल फोन और नगद 2000 टंका एसपी निर्देश रे ये खानतलासीटा कराई इतार बाबद सोहेला थाना रे केस नंबर 195 26/9/2022 रे गोटे मामला रुजु होईची। आसुन इतार बाबद रे एसडीपीओ काना कहउछन जे जानमा गतकाली सकाळे एसपी बरगढ़ को सूचना आधार रे से आईसी सोहेला निर्देश देते पिंकी बस को चेक करबे और से इलीगल कफ सिरप आसुली खबर थिला। अब सकाळे आईसी सोहेला और स्टाफ जितले पिंकी बस को चेक कले से पिंकी बस 798टा एस्कप सिरप आउ इनसिरेक्स कफ सिरप जेंथरे कोडिन परसेंटेज रोची सेटा सीज कराला। आउ सेही बस रो कंडक्टर सरोज कुमार साहू लगेज गुडिकर परिचालना और परिवहन दायित्व निर्वाह करते से कफ सिरप भुवनेश्वर पदमपुर के फकीर खान द्वारा लोड होता और सरोज बाग नाम जड़े व्यक्ति पाखे जाऊर जना पड़ा तदंत से कनेक्शन रे आमे पिंकी बस जार गाड़ी नंबर अच्छी ओडी 17 2555 के जब्ती कर बस कंडक्टर संपृक्ति प्रूव होबार कंडक्टर सरोज कुमार साहू को ये गिरफ्त कर वर्तमान नुआ ट्रेंड जना पड़ी निशा बेपारी मैंने पब्लिक क्रियर बस को निशा चोरा चलाट में व्यवहार कर एसपी बरगढ़ निर्देश में पुलिस तरफ कड़ा नजर रखा और बस मालिक मान परिवहन कर्मचारी मानक तागिद करने को पुलिस तरफ मानक ट्रांसपोर्ट होता खबर आमको मिलता इनपुट थी आउ इनपुट एसपी पाक आसाला आम से आधार में यहाँ जब्ती करूँ आम भविष्य में भी बस आ पब्लिक कैरियर जदि कौन निशा बेपारी यूज कर दृढ़ कार्यानुष्ठान नि बस रे अन्य जेन संश्लिष्ट अच्छा 2 जन ना तो तदंत जना पड़ जाऊँगी से एप्रेंड कर अन्य कहीं भी संश्लिष्ट थे ना आईन अनुसार कार्यानुष्ठान ग्रहण पाखापाखि 2 लाख टंका यार मूल्य होता पदमपुर रे सरोज बाग बोली जनालु मगेवा खबर अच्छे आ से निश्चय यहाँ पब्लिक रे कस्टमर मानक जो मैंने